देखो, बचे हुए चावल के साथ हमारे घर में दो ही चीज़ होती है, चाहे तो फ्राइड राइस बन जाता है या फिर दाल और सब्जी के साथ ऐसे ही खा लिया जाता है। पर सही बताऊं, मुझे दाल सब्जी के साथ कुछ खास पसंद नहीं आता ना, इसलिए मैं फ्राइड राइस अक्सर करता हूं। तो यही सवाल मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा था, तो हाँ, मैं फ्राइड राइस अक्सर करता हूँ। पर हाँ, फ्राइड राइस करने की अपनी हर किसी की रेसिपी होती है, तो मेरी भी एक अपनी खुद की रेसिपी है। और ये रेसिपी ना मैंने कोई रेस्टोरेंट में नहीं सीखा है। एक चीज़ और कह सकते हो, मैगी के बाद ये मेरी पहली रेसिपी है जो मैंने खुद से बनाई थी। और हाँ, इस फ्राइड राइस में मैंने मसालों का यूज़ ज़्यादा नहीं किया है। एक चीज़ बहुत ज़रूरी है, वो है दही। दही मैंने डाला है 2 बड़े चम्मच। दही को अच्छी तरह से मिक्स करके हमें इसे थोड़ी देर पकने देना है। जब मसाले तेल छोड़ दे, उसके बाद हम राइस डाल के इसे मिक्स कर लेंगे। और वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कर